सर, मूवमेंट अब जैसे सेशन के बाद फील हो रहा है कि जैसे मैं झुकता हूँ या फिर वो अब इतना ज़्यादा पेन नहीं होता झुक शुरू के में। देखिए एक बार, झुक के देखिए कैसा लग रहा है। अभी कोई मूवमेंट करने में कोई ज़्यादा हाँ हाँ इशू सर, अब नहीं है, अब इतना भी झुक सकता हूँ तो नहीं है। ठीक है, कोई पेनफुल नहीं है। नहीं अब आप प्रशांत जी, क्या प्रॉब्लम अभी आपको आ रही है? 15-20 दिनों से इस साइड पेन हो रहा है सर, बैक में। जैसे झुकता हूँ, बैठता हूँ या फिर कभी-कभी जैसे ऑफिस में बैठता रहता हूँ थोड़े टाइम के लिए, ज़्यादा देर के लिए, तब भी पेन होता है, फील होता है सर इस साइड। कई दिनों से चल रहा है, 15-20 दिनों से। तो 15-20 दिन से जो आपको प्रॉब्लम चल रही है, कहीं किसी डॉक्टर को आपने दिखाया है, कहीं पे आप गए हो, कोई ट्रीटमेंट पहले लिया हो, और ये किस वजह से हुआ है? पहले दिखाया तो किसी को नहीं है सर, वैसे ही पता नहीं 15-20 दिनों से हो रहा है। एक बार ऐसे थोड़ा बाइक से उठा रहा था मैं, क्या पता उस दिन भी मेरे को फील हुआ था थोड़ा-सा, या फिर थोड़ा-थोड़ा हो ही रहा है 15-20 या कौन कौन सी मूवमेंट रेस्ट्रिक्शंस हो रही हैं? मोमेंट। जैसे मैं झुक रहा था, सुबह जा रहा था टॉयलेट वगैरह या फिर ऐसे नहाते टाइम, ऑफिस टाइम में भी बैठते टाइम थोड़ा लंबा टाइम बैठ जाता था तब भी पेन होता था। तो इनका, जैसे इन्होंने मुझे प्रॉब्लम बताई है सारी, एक बार कायरोप्रैक्टर सेशन करते हैं और देखते हैं क्या रिजल्ट मिलता है हमें। ढीला ढीला इस तरफ हो, लंबा सांस आउट, लूज, ढीला मत छोड़ो, सही पकड़ो, सही से लंबा सांस आउट, ढीला लूज रखें, लूज relax, lose, lose, relax, ढीला ढीला सेशन हमारी तरफ से हो गया है। अब इस सेशन के बाद आपको कैसा लग रहा है, कितना रिलीफ लग रहा है, क्या कुछ? हाँ सर, मूवमेंट अब जैसे सेशन के बाद फील हो रहा है कि जैसे मैं झुकता हूँ या फिर वो अब इतना ज़्यादा पेन नहीं होता झुक शुरू के में। देखिए एक बार, झुक के देखिए कैसा लग रहा है। अभी कोई मूवमेंट करने में कोई ज़्यादा हाँ हाँ इशू? सर, अब नहीं है, अब इतना भी झुक सकता हूँ तो नहीं है। ठीक है, कोई पेनफुल नहीं है। नहीं, अब नहीं है सर। ट्रीटमेंट से कितने सेटिस्फाइड हैं? लगभग है सर, पेन बिल्कुल ही रिलीफ हो चुका है मेरा लगभग। अच्छा, आप पेशेंट कोई जो आपकी तरह परेशान है उनको क्या मैसेज देंगे, कैसा उनको, आपको कैसा ट्रीटमेंट लगा, और किन लोगों, मतलब लोगों को कैसा मैसेज देंगे आप? हाँ, ट्रीटमेंट अच्छा था, मेरे को जितना पेन था ओवरऑल मेरा हो चुका है रिलीफ। और मैं यही कहूँगा कि अगर आपको कोई दिक्कत है या फिर है तो एक बार डॉक्टर साहब से ज़रूर कंसल्ट करें, दिखाएं उनको। सर, ये वीडियो हमने आपका शूट किया है, क्या इसको हम अपलोड कर सकते हैं यूट्यूब पे? हाँ सर, हाँ। थैंक यू। थैंक यू।